हेलो फ्रेंड्स, आपका स्वागत है सेहत पसंद रेसिपीज में। आज हम बनाएंगे चॉकलेट कस्टर्ड आइसक्रीम और इसके लिए हम कोई क्रीम का यूज नहीं करने वाले हैं। हम सिंपल सिर्फ दूध का यूज कर रहे हैं और ये मेरा घर का बनाया हुआ चॉकलेट कस्टर्ड पाउडर है। इसकी लिंक मैं वीडियो के एंड में दे रही हूँ, आप वो देख के कस्टर्ड पाउडर भी बना सकते हैं घर पर। और यहाँ पर मैं ले रही हूँ शक्कर। तो यहाँ पर मैंने दूध को निकाल लिया है पैन में और ये आधा लीटर दूध लिया है मैंने। और अब इसमें डाल देंगे 1/3 कप शक्कर। आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग इसे एडजस्ट कर लें और गैस की फ्लेम को तेज कर लेते हैं जिससे जल्दी से इसमें एक उबाल आ जाए। जब तक हमारा दूध उबल रहा है तब तक हम कस्टर्ड पाउडर का घोल तैयार कर लेते हैं। तो यहाँ पर मैंने लिया है 1/4 कप दूध और अब इसमें डाल देंगे 2 चम्मच चॉकलेट कस्टर्ड पाउडर। अगर आपके पास चॉकलेट कस्टर्ड पाउडर नहीं है और अगर आपके पास वैनिला कस्टर्ड पाउडर है तो आप 1.5 चम्मच वैनिला कस्टर्ड पाउडर लें और 1 चम्मच कोको पाउडर उसमें मिक्स कर लें। आप चाहें तो उसमें 1 चम्मच कस्टर्ड पाउडर और डाल सकते हैं अगर आपको ज्यादा चॉकलेटी फ्लेवर चाहिए हो तो। इसे हमें अच्छे से मिक्स करना है, बिल्कुल लम्स नहीं दिखने चाहिए इसमें। ये देखिए, बिल्कुल अच्छे से हमने इसे मिक्स कर लिया है और बिल्कुल लम्स नहीं है इसमें। दूध में उबाल देखिए आ गया है, तो गैस की फ्लेम को भी हमें बंद कर देना है। तो जैसे मैं आपको बता रही हूँ वैसे आपको कस्टर्ड पाउडर डालना है। गैस की फ्लेम को बंद कर लेना है और थोड़ा थोड़ा करके आपको कस्टर्ड पाउडर ऐड करना है और इसे मिक्स करना है जिससे इसमें बिल्कुल भी लम्स नहीं आए। अब हम गैस को ऑन कर लेंगे और गैस की फ्लेम को लो कर देंगे और इसे अब हमें चलाते रहना है जिससे कि ये नीचे बिल्कुल भी लगे नहीं, क्योंकि कस्टर्ड पाउडर डालने के बाद दूध ठीक होने लग जाएगा। आप चाहे तो इसमें चॉकलेट सॉस भी डाल सकते हैं 2 से 3 चम्मच, उससे इसका और अच्छा फ्लेवर इनहेंस होगा। अगर आप इसे जल्दी बनाना चाहते हैं तो गैस की फ्लेम को मीडियम पे कर लें, पर फिर आपको कंटिन्यू से हिलाना है, ध्यान रखना है, नहीं तो ये कहीं चिपक नहीं जाए। ये देखिए दूध यहाँ पर ठीक हो गया है और इसे मैंने उबाला है 20 मिनट तक और अभी ये ठंडा होने के बाद थोड़ा और ठीक होगा। तो अब हम गैस की फ्लेम को बंद कर देते हैं और इसे ठंडा कर लेते हैं। उसके बाद हम इसे कंटेनर में ट्रांसफर करेंगे। यहाँ पर मैंने एक कंटेनर ले लिया है। चॉकलेट कस्टर्ड हमारा ठंडा हो चुका है तो इसे अब मैं डाल देती हूँ इसमें। और इसके बाद आप या तो कोई प्लास्टिक रैप ले लें या फिर एल्यूमिनियम फॉइल, और अगर ये दोनों ही नहीं हो तो जो दूध की थैली आती है उससे आप इस तरीके से इसे कवर कर दें जिससे इसके ऊपर बिल्कुल भी आइस क्रिस्टल्स नहीं आए। और इसे अब हम रख देते हैं फ्रीजर में जब तक कि ये सेट नहीं हो जाता, ओवरनाइट या फिर 8 to 10 आवर्स। बिल्कुल अच्छे से जम गई है और अब इसके बाद हमको इसे पॉट में निकाल लेना है। इसे हम मिक्सी में पीसेंगे। अगर आपके पास इलेक्ट्रिक बीटर हो तो आप उससे फेंट सकते हैं आइसक्रीम को। अब यहाँ पर हमें मिक्सी पॉट में आइसक्रीम को निकाल लिया है और इसे हमें थोड़ी देर ही चलाना है और इसे हम चलाएंगे मिक्सर को, फिर बंद करेंगे, फिर चलाएंगे, फिर बंद करेंगे। इस तरीके से चलाते हुए हमें इसे मिक्स करना है और सॉफ्ट करना है। और इसे हमें ठीक ही रखना है, इसे हमें पतला नहीं करना है, इसलिए इसे हमें ज्यादा नहीं चलाना है, सिर्फ थोड़ी देर चलाएंगे। आप चाहें तो इस स्टेज पर यहाँ पर 1/4 कप मलाई या फिर क्रीम या फिर मिल्क पाउडर भी ऐड कर सकते हैं। मैंने यहाँ पर कुछ नहीं डाला है, मैं ऐसे इसे को प्लेन ही बना रही हूँ। ये देखिए, ये इस तरीके से अगर आप इसे मिक्स नहीं करेंगे, ऊपर नीचे नहीं करेंगे चम्मच से, तो ये फिर नीचे ही नीचे चलता रहेगा ब्लेड और ऊपर ऐसे ही रह जाएगी आइसक्रीम। तो इसे एक बार हम इसे ऊपर नीचे कर लेते हैं।
ये देखिए हमने अच्छा इसको सॉफ्ट मिक्सी में चला लिया है। इस तरीके से ये ठीक ही रहना चाहिए, ज्यादा हमें पतला नहीं करना है। बस अब इसे हम ट्रांसफर कर लेते हैं कंटेनर में। अब इसमें हम थोड़े से चोको चिप्स डाल देते हैं। और अगर आपके पास चोको चिप्स नहीं हो तो आप कोई चॉकलेट लेके उसे इस तरीके से डाल सकते हैं। ये भी बहुत अच्छी लगती है और बहुत ही अच्छा इसका लुक भी हो जाएगा। इसे भी एक बार अंदर हम डाल देते हैं, जिससे सभी तरफ ये अच्छे से मिक्स हो जाएगा ना, तो बहुत अच्छा लगेगा जब ये हमारा निकल कर आइसक्रीम आएगी। थोड़ा सा और ऊपर से डाल देते हैं। और अब इसे हम फिर से सेट होने के लिए फ्रीजर में रख देंगे, जब तक ये अच्छे से बिल्कुल जम नहीं जाता। और अब इसे हम फिर से फ्रीजर में सेट होने के लिए रख देते हैं। आइसक्रीम हमारी अच्छे से सेट हो चुकी है। इसे अब हम बाउल में निकाल लेते हैं। ये देखिए कितनी अच्छी हमारी सॉफ्ट बनी है। आप इसे देख के ही समझ सकते हैं कि कितनी अच्छी सॉफ्ट है ये। बाउल में निकाल लेते हैं। हमने आइसक्रीम निकाल ली है बाउल में। और कोई कह सकता है ये बिना हमने कोई क्रीम का इसमें यूज करे बनाई है, सिर्फ दूध और घर के बने हुए चॉकलेट कस्टर्ड पाउडर से। और इसमें अब हम डाल देते हैं चोको चिप्स और थोड़ी सी चॉकलेट्स हम ऊपर से भी डाल देते हैं। और अब मैं यूज कर रही हूँ वेफर, इसको डेकोरेशन के लिए। ये ऑप्शनल है। ये थोड़ा सा अगर हम डेकोरेट कर लेते हैं घर पे तो बच्चे तो बड़े खुश हो जाते हैं और उनको तो ऐसे ही लगेगा कि भाई मार्केट से लाई हुई आइसक्रीम है। तो तैयार हो गई हमारी चॉकलेट आइसक्रीम। और ये देखिए कितना अच्छा इसका लुक है और बहुत ही अच्छी बनी है ये। मुझसे तो अभी रुका नहीं रहा, मैं तो झटपट खाने वाली हूँ। सो यम्मी। आप भी जल्दी से झटपट बनाइए और मुझे कमेंट करके जरूर बताइए कैसा बना। अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आई हो तो प्लीज लाइक करें, शेयर करें और मेरे चैनल को अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया हो तो प्लीज सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक करना बिल्कुल नहीं भूलें। थैंक यू।